हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और मैं अभी करवाने आया हूँ अपनी बाइक जाने मन की सर्विस। देख सकते हैं आप, यहाँ पे सर्विस हो रही है बाइक की। ये है स्टोर राजेश मोटर बाइक सेंटर। और यहाँ पे एक्सपल्स तो गाइस ये ऑयल निकल खड़ी गया है। है पुराना, चेंज हो रहा है ऑयल। तो क्या आप देख पा ऑयल रहे हैं, फिल्टर चेंज होगा। न्यू ऑयल डलेगा इसमें मोटोल का। क्या है, क्लीन है बिल्कुल। क्लीन है। बिल्कुल क्लीन है। क्लीन है बिल्कुल। ओके, तो गाइस एयर फिल्टर एकदम क्लीन है, तो कोई ज़रूरत नहीं है चेंज कराने की। बाइक की कंडीशन ओके है, एकदम फर्स्ट क्लास। गाइस ये एक्सपल्स का नॉर्मल एडिशन है, रैली एडिशन नहीं है। देख पा रहे होंगे। और ये यहाँ पे ऑयल फिल्टर चेंज होने को जा रहा है। मोटर का ऑयल चेंज होगा। देख पा रहे होंगे आप। गाइस ये वाली हिमालयन की हालत देखो आप, क्या हो रखी है। दोनों टायर नहीं है। ये पूरा एमआई रोड है, बहुत पुराना। और भैया की शॉप बहुत पुरानी है, काफ़ी टाइम से है, लॉन्ग टाइम। पहले वहाँ पे शॉप थी गाइस, तो अब यहाँ पे शिफ्ट हो गई है। क्लच प्लेट्स पे ऑयलिंग कर दी है। ये ओल्ड बाइक्स पड़ी हुई है, यहाँ पे बाइक का भी काम होता है, न्यू बाइक्स बनती हैं। और देख सकते हैं आप, स्पेशली बुलेट की सर्विस यहाँ पे बहुत होती है। और ऐसे तो एडवेंचर बाइक्स की भी सर्विस होती है। ये भैया है, यही यहाँ पे सर्विस करते हैं और बहुत अच्छी सर्विस करते हैं। प्रॉपर अच्छी तरीके से काम होता है गाइस। गाइस ये बुलेट है, 85 का मॉडल है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। और मॉडिफाई कर रखा है इसको यहाँ। ये भी बाइक यहीं पे मॉडिफाई हुई थी। आपके सामने इसका लुक देख सकते हैं आप, कैसा लुक दिखती है। आगे से लुक दिखा देता हूँ आपको। हैंडल, इसमें हैंडल बार चेंज किया हुआ है। तो गाइस ये है राजदूत तैयार हो रही है, आप जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे ब्लैक कलर की। आप अभी इसमें वर्क चल रहा है और देखते हैं कैसे बनती है गाइस। बाइक्स ही बाइक्स हैं यहाँ पे। तो गाइस अभी जाने मन वॉश होने जा रही है। अब पूरा काम हो चुका है इसमें, सर्विस का जो भी करवाना था। अब जाएगी ये वॉश होने, उसके बाद आपका लुक देखना उसका, कितनी चमक रौनक बढ़ जाती है इसकी। चलो देखिए गाइस कैसी लग रही है जाने मन आफ्टर सर्विसिंग के बाद। पूरी अच्छी तरीके से वॉश हो गई है गाइस। मज़ा आने वाला है अब राइड पे। नेक्स्ट राइड करने वाले हैं अब, थोड़ा सोचा है, पर छोटी राइड ही करेंगे गाइस अभी तो फिलहाल। देख सकते हैं जाने मन के बाद का लुक। ऑयलिंग हो रही है इस पे, हो गई ऑयलिंग चेन पे।
सर्विस कराने के बाद कुछ लस्सी का आनंद लिया जाए। आप भी पी सकते हैं। माई रोड पे फेमस लस्सी वाला है, लस्सी वाले की लस्सी, शानदार लस्सी गाइस। तो गाइस कैसा लगा ये मेरा ब्लॉग? अगर आप मेरा ब्लॉग पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और ये है शॉप, मैं एक बार वापस दिखा देता हूँ। तब तक के लिए बाय बाय।